रात के अंधेरे में जंगल रहस्यमयी लग रहा था। विशाल पेड़ों की मोटी शाखाएं आसमान तक फैली हुई थीं। उनकी छतरी ने चांद की रोशनी को लगभग पूरी तरह रोक रखा था। हल्की हल्की परछाइयां पत्तों के बीच नाच रही थीं और इधर उधर कुछ जुगनू जैसे पौधे मंद नीली रोशनी बिखेर रहे थे। जमीन पर गिरी हुई पत्तियां गीली थीं, उन पर हल्की ओस जमी हुई थी। झाड़ियों के बीच हल्की हल्की चमकती वनस्पतियां जंगल के माहौल को और भी रहस्यमयी बना रही थीं। रात की खामोशी में हवा का हल्का सा झोंका भी साफ सुनाई दे रहा था। जमीन पर एक छोटा सा शेर, शावक लियो, कांपता हुआ पड़ा था। उसका छोटा सा शरीर सिमटा हुआ था, जैसे दर्द से कराह रहा हो। उसकी सुनहरी फर पर हल्की रोशनी पड़ रही थी, जिससे उसकी घायल टांग साफ नजर आ रही थी। खून उसके पैरों की फर में जम चुका था और उसकी कमजोर सांसें उसके दर्द को दर्शा रही थीं। कुछ कदम दूर एक लंबा चौड़ा आदमी, डेविड थॉम्पसन, पेड़ों की छाया में खड़ा था। वह जंगल में सावधानी से आगे बढ़ रहा था, लेकिन जैसे ही उसकी नजर लियो पर पड़ी, उसके चेहरे पर चिंता की लकीरें उभर आईं। उसकी हरी आंखों में एक अनकही दया झलक रही थी। डेविड की नजर शावक के घायल पंजे पर गई। खून से सना हुआ घाव साफ दिखाई दे रहा था और लियो दर्द से हल्का कराह रहा था। उसने अपनी नन्ही टांग कमजोर हालत में जमीन पर रखी थी, जैसे उसमें और ताकत न बची हो। आदमी ने शेर के बच्चे का घाव साफ किया, मरहम लगाया और उसे दूध पिलाया। दिन बीतते गए और बच्चा धीरे धीरे ठीक होने लगा। वह अब आदमी से घुल मिल गया था। वह उसके पीछे पीछे घूमता, उसके हाथ चाटता और उसके साथ खेलता। यह रिश्ता गहरा होता गया, लेकिन आदमी जानता था कि एक दिन इसे जंगल वापस छोड़ना होगा। कुछ महीनों बाद वह छोटा सा बच्चा एक मजबूत और ताकतवर शेर बन चुका था। आदमी को समझ आ गया कि अब उसे आजाद करने का समय आ गया है। उसने शेर को जंगल में ले जाकर उसके सिर पर प्यार से हाथ फेरा और कहा, अब तुम यहाँ के राजा हो, तुम्हें यहीं रहना चाहिए। घना जंगल, ऊंचे ऊंचे पेड़ और घनी झाड़ियां चारों ओर फैली थीं। सूरज की रोशनी मुश्किल से हरे भरे पेड़ों की छतरी को पार कर जमीन तक पहुंच रही थी। चारों ओर फर्न बेलों और गीली मिट्टी की एक प्राकृतिक कालीन सी बिछी थी। हवा में जंगल की खुशबू थी और कहीं दूर पक्षियों की आवाज गूंज रही थी। डेविड कार्टर जंगल के बीचों बीच खड़ा था। उसकी एथलेटिक कदकाठी घनी छाया में उभर रही थी। चारों ओर की रहस्यमयी शांति उसे बेचैन कर रही थी। उसकी आंखें तेजी से हिलती झाड़ियों पर जा टिकीं। अचानक झाड़ियों में जोरदार सरसराहट हुई। बेलें और फर्न ऐसे हिल रहे थे जैसे कोई विशाल जीव पास आ रहा हो। डेविड ने घबराकर पीछे मुड़कर देखा। उसका दिल जोर जोर से धड़कने लगा। उसकी भूरी आंखें डर से फैल गईं। उसकी सांसें तेज हो गईं और उसने अपने हाथ हल्के से उठाए, जैसे किसी खतरे के लिए तैयार हो। छाया से एक विशाल शेर निकला। उसकी सुनहरी अयाल उसके सिर के चारों ओर शान से लहरा रही थी। उसकी एंबर जैसी चमकती आंखें गहरी और रहस्यमयी थीं। उसकी ताकतवर टांगें इतनी हल्की थीं कि उसके कदमों की आवाज तक नहीं आई। शेर की आंखें डेविड पर जमी थीं, लेकिन उनमें गुस्से की जगह एक अलग सी पहचान थी, एक पुरानी याद का अक्स। डेविड की सांसें थम गईं। उसके कदम अपने आप पीछे हट गए। उसने संतुलन खो दिया और हल्का सा लड़खड़ा गया। शेर धीरे धीरे उसके चारों ओर घूमने लगा। उसकी चाल में एक गरिमा और सटीकता थी। उसकी सुनहरी अयाल जंगल की धुंधली रोशनी में चमक रही थी। फिर शेर अचानक रुका और हल्का सा सिर झुका लिया। यह निडरता नहीं, बल्कि सम्मान का संकेत था। डर से विश्वास तक डेविड के चेहरे का हाव भाव धीरे धीरे बदलने लगा। डर की जगह एक पहचान, एक समझ और एक पुरानी याद ने ले ली। उसकी भूरी आंखों में हल्की रोशनी चमक उठी। शेर अब उसके बगल में चल रहा था। उसका विशाल शरीर डेविड से भी ऊंचा लग रहा था। डेविड ने उसकी ओर देखा, अब थोड़ा सहज पर अभी भी सतर्क। शेर के मजबूत पंजे गीली मिट्टी पर पड़ते, पत्तियां और बेलें उसके पैरों के नीचे कुचल जाती। जंगल की जमीन पर हर कदम की गूंज थी। डेविड और शेर साथ साथ जंगल के घने रास्तों पर आगे बढ़ने लगे। उनकी परछाइयां ऊंचे पेड़ों और लटकती बेलों के बीच एक हो गईं। जंगल की धुंधली रोशनी ने इस सफर को और रहस्यमयी बना दिया। शेर ने एक बार फिर डेविड की ओर देखा। उसकी एंबर जैसी आंखों में अब वफादारी और सुरक्षा की भावना थी।
डेविड ने धीरे से हाथ बढ़ाकर उसकी अयाल को छुआ। यह एक भरोसे का इशारा था, एक अनकही दोस्ती की शुरुआत। घना जंगल अनंत तक फैला था और डेविड कार्टर और शेर साथ साथ उसमें खो गए। उनके सिलहूट प्रकृति की इस जटिल कृति में घुल गए, जैसे दो पुराने दोस्त, अलग लेकिन एक दूसरे के बिना अधूरे।